ये देखिए चौखट रेडी है। कितना लंबा है सोनू जी? 7 फीट लंबा है और ये 4 फीट चौड़ा है। हाँ, आपका परफेक्ट साइज है। इसका थिकनेस और विड्थ कितना है? इसका थिकनेस है 4 इंची। उसके बाद ये 8 इंची मोटा, 8x4। 8x4, ठीक है। ओके। इंडियन चाल में बना हुआ है सखुआ में।